rashmichai.com। आज हम बना रहे हैं छाछ वाला दलिया। ये वजन कम करने के लिए बहुत अच्छी रेसिपी है और अगर आपका वजन ज्यादा है तो आप इसे लंच डिनर दोनों टाइम खाइए, वजन बहुत जल्दी कम हो जाएगा। तो चलिए छाछ वाली दलिया की रेसिपी को शुरू करें। छाछ वाला दलिया बनाने के लिए हमें चाहिए 1 कटोरी दलिया। ये घर का बना हुआ दलिया है। दलिया मार्केट में भी आसानी से मिल जाता है। इसी कटोरी से मैंने मेजरमेंट करके 2 कटोरी पानी लिया है और 2 कटोरी छाछ ले ली है। आधा चम्मच नमक। सबसे पहले गैस ऑन करके पानी को हल्का गर्म कर लेंगे। पानी को ज़्यादा गर्म नहीं करना है, सिर्फ इसको हल्का गर्म करेंगे। पानी हल्का गर्म हो गया है तो अब इसमें हम दलिया डाल देंगे। ज़्यादा गर्म पानी में दलिया डालने से उसमें गुठली पड़ने का डर रहता है। चला देंगे दलिया को। अब दलिया को उबाल आने तक लगातार चलाते रहना है। दलिया में सबसे ज़्यादा मेहनत यही होती है बस कि इसको चलाते रहना है। नहीं चलाएंगे तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। दलिया नीचे बैठ जाता है और उससे उसमें गुठली पड़ने का डर रहता है। तो दलिया को लगातार चलाते रहेंगे। दलिया में उबाल आ गया है। अब बस इसको लगातार नहीं चलाना है, बीच बीच में चलाते रहेंगे और गैस की फ्लेम कम कर देंगे। 5 मिनट दलिया को हम उबलने देंगे। 5 मिनट पकने के बाद दलिया भी काफ़ी गाढ़ा हो गया है। एक बार चला देंगे इसको। अब इसमें हम छाछ डालेंगे। तो थोड़ी थोड़ी छाछ डालते रहेंगे और इसको एक हाथ से हम लगातार चलाते रहेंगे। दलिया में छाछ डालने के बाद इसको लगातार चलाते रहें। गैस की फ्लेम कम कर दें। इससे क्या होगा कि इसमें छाछ फटेगी। छाछ डालने के बाद इसमें नमक भी डाल देंगे। तो ये हमने आधा चम्मच नमक डाल दिया इसमें। अब फिर से हम वही सेम प्रोसेस करेंगे जो पहले किया था। गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और उबाल आने तक इसको लगातार चलाते रहेंगे। तो बस लगातार चलाते रहें इसको। दलिया में फिर से उबाल आ गया है। अब इसको हम 5 मिनट गाढ़ा होने तक और पकाएंगे। दलिया को ज़्यादा चलाने की ज़रूरत नहीं है, बस 1-2 बार बीच में चला देंगे। दलिया स्लो गैस पर जितना ज़्यादा पकता है उतना ही अच्छा टेस्टी बनता है। 5 मिनट और पकने के बाद दलिया काफ़ी गाढ़ा हो गया है। इसी तरीके की कंसिस्टेंसी हमें दलिया की चाहिए। ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाता है। तो अब गैस बंद कर देंगे। दलिया खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसे किसी बर्तन में निकाल लेंगे। गर्मा गर्म इसे गर्म दूध के साथ सर्व करें और ठंडा होने के बाद ठंडी छाछ के साथ सर्व करें। बहुत टेस्टी लगता है। दलिया को आप छाछ या दूध अपनी मनपसंद चीज़ के साथ सर्व करें। बहुत ही आसान तरीके से छाछ वाला दलिया बनकर तैयार हो गया है। आप भी ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।